AKM. नमस्ते मेरी प्यारी पब्लिक। तो कैसे हैं आप सब? आप सब के लिए हम एक बार फिर से कुछ नया लेकर आए हैं। तो फालतू की बकवास न करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं एक जबरदस्त साउंड टेस्टिंग। पहले आप सबको हम सुनाते हैं अपना मधुर वोकल। तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगी, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा। बड़ा सुकून है, मैं दिल से तुम पे मरती हूँ। मैं अब किसी से नहीं, बस खुद ही से डरती हूँ। अब आपको सुनाते हैं वोकल ट्रैवल। दोनों को सुनिए और महसूस करिए। तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगी, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा। AKM. तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगी, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा। अब आपको सुनाते हैं अपना पावरफुल हमिंग वाइब्रेशन। अब सारी टेस्टिंग प्रक्रिया पूरी हुई। अब आप सब डीजे का आनंद लीजिए। धन्यवाद।